क्या रात को आपके घर के पास कुत्तों के भौंकने की आवाज आती है? जब भी रात को कुत्ता भौंके या गधा आवाज करे तो इन 4 सुन्नतों पर अमल जरूर करना। जरूरी नहीं है कुत्ते सिर्फ किसी चोर को देखकर ही भौंके। अक्सर वो लोग ऐसी मखलूक देखते हैं जो हम नहीं देख पाते। इसीलिए जब भी रात को ऐसी आवाज सुने तो ये 4 काम जरूर करें। पहला, औज़ु बिल्लाहि मिना शैतानिर रजीम पढ़े। दूसरा, दरवाजा या खिड़की खुला हुआ है तो उसे बंद जरूर करें। तीसरा, दरवाजा या खिड़की बिस्मिल्लाह पढ़ के बंद करें, क्योंकि बिस्मिल्लाह पढ़कर बंद किया हुआ खिड़की दरवाजा शैतान नहीं खोल सकता। चौथा, पानी का बोतल या खाने के बर्तन खुले हुए हैं तो उसे बंद जरूर करें। और